हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। जय माँ समली केनता अच्छे तमें मैंने मुझे भी बढ़िया अच्छे। आज का हूँ सुदर्शन व्रत ना काका घरे काना काना करूछ पाखरा टे देखाव है मैं देखावनी कमेंट रे बताव काका घरे काना काना करिछ देखे पारबो के आउ जे बहुते खरा हो मेरा ऊपर बसी छे मत ठंडा ही जाइए ना इतर लगे शीत शीत लगे तो मैं ऊपर बसी छे देखा मैं मोर ऊपर रह देखो जा मोर छात ऊपर इटा तू जोड़ा बने ही छे का करवा मैं खरा था पी जी के सीधे खरा था पी जाए मुई तो बहुत 12 बजे तो ऊपर रही जासी सीधी ना तो ना बहुत बते क्या ठंडा है एक्चुअली मुई भी नहीं जानी मते क्या ठंडा है सी जे क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है पूरा बहुत ठंडा है धर देसी मते तार इलाज कम परमानेंट इलाज अच्छे बेले कहवा है छींक सब बेले छीक आउ जी ठंडा सब बेले न कहब है कारण तार इलाज परमानेंट इलाज जदि के जाइछ काना कैंसर ठीक है सी काना जदि टिके आइडिया अच्छे बोले कहब है आ दिने के देखामी आम पूरा गार्डन ऊपर के गच अच्छे तले के गच अच्छे सब देखामी जैसी न तल के काना काना कर मोर माँ देखसे तुलसी पूजा करू पंचक पर सुदशा व्रत पड़सी कि पंचक भितर सब बेले पड़सी सब बेले मैंने पंचक भितर ही पड़सी तार गोटा अच्छे मैं कदली गछ के पूरे पूजा करस कदली गछ के हाँ बापा के भी डर सी बेटा तुमसे ना हो पाएगा। पूजा ध्यान दे हसुचे महना जिते कर सबके पूजा करूछु है जिते कर सबके पूजा करूछु हाथ हंता करसन मुई नहीं करें तो पीसन भी क्या मुई नहीं पीऊ थी मैं खाली देसी पान और पले ऐसे हंदा चूड़ी नहीं थी करी पीती माँ आज मनायो नमः गलु केते बेले गलु मुझे नहीं सुनी आज मनायो नमः इटा भीतर पूजा कर सारा न फिर लागबा अन्न भोग फिर अन्न भोग लगवा तार परे हाँ लगवा तो और परे काना खीरी आर काम माईटा सुजी मड़ा कि मुग मड़ा गो हाँ मैं मुड़ियाटे मारसी आम निनी लिजा मुड़िया मारुचे महाप्रभु को भल कर बर टे देवे तो भल चाकरी टे मिलवा।
ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଡ଼ିଆ ମାରୁଛି कुछ भी ଖାଇଛେ ଇଡଲି ଦୁଇଟା ଖାଇମି ଗୋଟେ ଖାଇମି नहीं दुईटा खाइदे ଦୁଇଟା ଖାଇମି ଯେ कहाँ है ଚଟନି ବିନା ପିଆଜ ରସୁଣଟା ଖାଇମା ଧୁମ ଭୋଗ କଲାନ ବୁଆ ଭିତରେ ଯାଇନ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ କହୁଥିଲି ମାଂସ ବେଞ୍ଚା ପ୍ରାୟ ପାଠ ବ୍ରତ ଦିଶୁଥିଲା ଚିର ପକ୍ଷୀ ଜାମ୍ପ ଦେଇ ବେଗେ ଘେନିଗଲା ସେ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ଜଳ ଘେନି କୂଳକୁ କହିଲା ବ୍ରତ ନ ଦେଖି ନ ସେ ବିସ୍ମୟ ହୋଇଲା ଚାରିଦିଗକୁ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ଦେଖି ଚାହିଁଲା ଦେଖିଲା ଯେ ବ୍ରତ ଚିର ଘେନି ଯାଉଅଛି ଚିର ପଛେ ପଛେ ଯେ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ଘୋଡ଼ାଇଲା ସେ ବିଲ ଯାଇନ ଏକ ବନସ୍ତେ ପଶିଲା ବ୍ରତ ନ ପାଇ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ବିକଳିତା ପକ୍ଷୀ ବନସ୍ତେ ଅଦୃଶ୍ୟ ହୋଇଗଲା ଏଥର ହେଇ ବୋଇଲା ମୃଗା ବିନତି ନଳ ବନସ୍ତକୁ ଗଲା ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ଏଇଟା ହେଉଛି ପରିବା ଚୋପା କାଣା କାଣା ମାନେ ଏଇଟା ଅଛି ସବୁ ଏଇଟା ଯାଉଛି ଆମେ ବାହାରେ ଦେଇଦେମି ଗାଈମାନେ ଥିବେ ବେଲେ ଖାଇବେ ଦେଖ ଗାଈମାନେ ଅଛନ୍ କାହିଁକି ମିଟୁ ରେ ମିଟୁ ମିଟୁ मिट्टी ए मिट्टी मिटू वेरी गुड तू खाली चाबू था हला गजब बेइज्जती है मोर माँ इटा पूजा करी सारा ना अन्न भोग वाओ आंबिल और कांकेर भी खाइबे और मूला भी खाइबे क्या भगवान दुईटा खाइबे चिप्स बनैथिलु चिप्स पछे बनामी ओहो अच्छा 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 ठीक अच्छे ठीक है बाय बाय मॉडलिंग कर दो मर्जी मॉडलिंग देख सिंदूर में इनो लगा सुगंध नहीं हाँ आयुष्मान खाई नहीं मुठी माखी देसनी माक दर्पण लगी यो ना फोटो टे दमा तो A few moments later. मुई आमर माँ खाऊ इटा मोटा सरी गला न आंबिल आंबिल का के भल लागसी आंबिल तीन बजे आबू ना बाकी ना से जीव ना तो जा मत पूरा बहुत ठंडा है बाबू के भी ज्वर हो ठंडा बहुत ठंडा है स्नैक्स का खाना देख रही सुती ने फिर भी नहीं छाड़ला ठीक अच्छे फ्रेंड्स आज लगे थी फिर गोटे नेक्स्ट वीडियो ने देखा है हेते बेल तक जन मैंने नुआ नुआ देखु सब्सक्राइब कर भल लगला बेले लाइक कर आउ बहुते शेयर भी कर आउ बेल आइकन के क्लिक कर जनता कि जितेबाला मैं पोस्ट कर वीडियो आपन करने के फास्ट नोटिफिकेशन जीवा है हेते बेल तक बाय टेक केयर गुड नाइट।